हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है या फिर मोबाइल का साउंड स्लो हो गया है तो कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। तो गाइस, आपको क्या करना है, मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको आ जाना है सबसे नीचे। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम सेटिंग्स या एडिशनल सेटिंग नाम से। इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फिर से आ जाना है सबसे नीचे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रीसेट नाम का। बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे ऑप्शन मिलेगा रीसेट फ़ोन का, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पर आपको ध्यान देना है, यहाँ पर गलती नहीं करना है। देखिए यहाँ पर लिखा रहेगा रीसेट ऑल सेटिंग्स या फिर रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली, और इसके नीचे देखिए लिखा है रीसेट ऑल सेटिंग इंक्लूडिंग नेटवर्क सेटिंग। इस पर क्लिक करने से आपके मोबाइल की जो सिस्टम सेटिंग है रीसेट हो जाएगी, नेटवर्क सेटिंग रीसेट हो जाएगी, कुछ भी आपका डिलीट नहीं होगा और आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। आपको इस पर क्लिक करना है, अपने मोबाइल का पैटर्न या पासवर्ड जो भी है लॉक स्क्रीन का उसे डालकर ओके या रीसेट पे क्लिक कर देना है। इतना आपको करना है। देखिए फिर बैक आते हैं। अब अगर नीचे यहाँ सिस्टम सेटिंग या एडिशनल सेटिंग का अगर ऑप्शन नहीं मिलेगा तो आप सबसे ऊपर सर्च बार में क्लिक करके यहाँ पर रीसेट लिखेंगे, स्पेलिंग सही लिखना। तो यहाँ रीसेट ऑल सेटिंग या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप आ जाएंगे, यहाँ से भी रीसेट कर सकते हैं। ध्यान रहे रीसेट ऑल सेटिंग या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली पे ही क्लिक करना है। फिर आना है बैक। अब देखिए क्या करना है, अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। कैसे रीस्टार्ट करेंगे, मोबाइल का जो पावर बटन है जिससे मोबाइल को लॉक करते हैं इसे दबाना है कुछ सेकंड के लिए। जैसे ही दबाएंगे कुछ सेकंड के लिए तो यहाँ पर रीस्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा या रिबूट का, इस पर क्लिक करना है। ऊपर की तरह स्लाइड करने का ऑप्शन आएगा या इस पर क्लिक करने का, क्लिक करके आप फिर से क्लिक कर देंगे, अपने आप ही स्विच ऑफ होकर स्विच ऑन हो जाएगा, कुछ भी डिलीट नहीं होगा और आपकी जो प्रॉब्लम है सही हो जाएगी। इतना आपको करना है। फिर जो मोबाइल का वॉल्यूम बटन है जिससे आवाज़ आप तेज़ करते हैं बढ़ाते हैं उसे दबाना है और यहाँ पर चेक कर लेना है आवाज़ फुल है कि नहीं है। फुल आवाज़ नहीं रहेगी तो फुल कर लेना है। देखिए इस तरीके से मैंने आवाज़ को फुल कर लिया। फिर आपकी जो प्रॉब्लम है सही हो जाएगी। इस तरीके से आप ठीक कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।